अल्लाह वालों, राम वालों, अपने मजहब को सियासत से बचा लो। स्टेप टेपर टर्निंग का डायग्राम। इसमें क्या है कि पहले उसमें सिंगल स्टेप था, सिर्फ यहाँ से यहाँ तक का डाया था और आगे हमने एक स्टेप बनाना था। लेकिन इसमें क्या है, अब दो स्टेप हैं, एक ये 40 का डाया हो गया और एक ये 50 का डाया, इसलिए ये है स्टेप टेपर टर्निंग। अब इसका हमने प्रोग्राम कैसे बनाना है वो जानते हैं, आइए। फिर एरो पे क्लिक, फिर 3D व्यू पे क्लिक। टूल इसमें सेम रहेगा, एक ही टूल चलेगा टेपर में जो हमने पीछे लिया था। आगे हम ब्लैंक जगह पे क्लिक करते हैं, अलार्म के साथ एरो पे क्लिक, फिर ग्राफ पे क्लिक, फिर वर्क पीस पे क्लिक। वर्क पीस में हम पीस का जो टोटल डाया है, टोटल लेंथ है वो लेते हैं। अभी डायग्राम देखिए, टोटल इसका लेंथ 120 है और टोटल डाया 50 है, ठीक है जी। और कटिंग कहां तक हुई, 60 तक हुई है। तो प्रोग्राम में लिखिए एंटर एंटर एंटर। यहाँ पे टोटल लेंथ दीजिए 120, टोटल डायल लिखिए यहाँ पे 50, कटिंग 60 तक हुई है तो इसको 10 mm और बढ़ा के 70 लिख लीजिए, ताकि आपका टूल जॉब के साथ, चक के साथ टकराए ना। ब्लैंक जगह पे क्लिक कीजिए, अलार्म के साथ फिर एरो पे क्लिक, फिर ग्राफ पे क्लिक, उसके बाद सिमुलेशन पे क्लिक करके रीसेट पे क्लिक करके स्टार्ट कर दीजिए। ये आपका स्टेप टेपर टर्निंग बन गया। ये जीरो पे हमने रखा था x0 z0, फिर यहाँ से हम 40 तक लेके गए और वैल्यू z-27 दे दी थी। यहाँ से आपका जो टूल है 40 से 50 के डाया तक गया, कितनी लेंथ थी ये 33 की, और पिछली 27 जोड़ दी 60 तक। मतलब ये आपका स्टेप टेपर टर्निंग का ऑपरेशन है, प्रोग्राम बन गया। 3D पे क्लिक कीजिए, ये आपको फ्रंट से पीस दिखाई देगा कि इस तरह का बन गया, ठीक है जी। उसके बाद हम नेक्स्ट आगे मल्टी स्टेप टेपर टर्निंग करेंगे अगले ऑपरेशन में, अगली वीडियो में।